ये है साहब न्यूयॉर्क का मेट्रो सिस्टम। और यहाँ से बाहर निकलोगे तो टाइम स्क्वायर भी करीब ही है। ये देखें कैसा है। कचरा फेंकने वाला लोहे का इतना मजबूत। ये है पोर्ट स्क्वायर जंक्शन। यहाँ बहुत सारी ट्रेन की लाइनें आर पार हो जाती हैं और मिलती भी हैं। पोर्ट स्क्वायर बड़ा जंक्शन। ये है एम्पायर स्टेट बिल्डिंग। इसके मैं करीब आ गया। अब इस तरफ से देख लो। ये 3rd एवेन्यू है। वो लिखा हुआ है 3rd एवेन्यू। ये गली का नाम। Attention everyone. If you have questions or need to report admission to the program, MPA booth is located at the station. Transfer is available to the ईस्ट रिवर। बड़ी जुम्बश में है। बड़े स्वांग से बह रहा है ईस्ट रिवर। फोली स्क्वायर है। ये बड़े बड़े पिलरों वाली इमारत। इतनी बुलंदी पर काम हो रहा है। वहाँ से कोई ईंट वट्टा गिर गया ना तो नीचे वालों की खैर नहीं, काम बिगड़ जाना। एम्पायर स्टेट बिल्डिंग को जरा दूर से देखें। दूर से बड़ी खूबसूरत लगती है। ये है साहिब ट्रम्प टावर। ट्रम्प टावर। और ये है उसके बगल में बड़ी बुलंदी पर काम हो रहा है। बहुत बुलंदी पर। मैं और एहसान चीमा तो इतनी बुलंदी पर काम नहीं कर सकते। जो करना जो तो आज वो इनू आंदे ने अड्डियां चुक के फाए लगना या मौत नूं जफ्फा मार। बहुत मुश्किल है भाई, डर ही बड़ा लगता। टाइम स्क्वायर सब
सारा लोहे लगा हुआ है। टाइम्स स्क्वायर सामने। ये देखें किस तरह कचरा जमा है। वाली शुरू। Valley Stream, Long Island Station. ये है छोटी सी स्ट्रीम जिसका पानी रुका हुआ है, स्टेशन के पास ही है। इधर देख कितने प्यारे ये सिटे हमारे उधर बेले में भी होते हैं। अपने आप ही कल्चर मिल जाता है दुनिया का। ये लॉन्ग आइलैंड रेलवे नेटवर्क है। इसकी टिकट अच्छी खासी महंगी है। मैं वैली स्ट्रीम से गया था पेन स्टेशन तक, तो मेरा $20 आने जाने के लग गए थे। ये हमारे लिए ज़रा महंगा है सफ़र।